Hello everyone. In this lecture video, we will start with another topic, that is correlation. So let's start with the topic, that is correlation. In the theoretical concept, we have already seen the real meaning of correlation. We apply correlation when we want to know that is there any relationship between two or more variables or not. Since these labels, we are doing only the bivariate variables. That means we are going to find out the relation between the only two variables, right? So basically there are two types of correlation. First one is that is positive and linear. That means when the two variables are moving in the same direction, that is called moving as well as the linear correlation. Then second one we have, that is negative correlation. That means when the two variables are moving in opposite direction, that is called negative correlation. Then we have, that is negative and it is non-linear. That means although both the variables are moving in the opposite direction, but not at the same ratio, right? That means there is a negative relation. That means one variable is going upward and another variable is going downward. That means the decreasing rate are more. That means it's decreasing at decreasing rate, right? And then last we have, that is no relation. That means if there is no relation, that means we can't even find out that is there any relationship or no. That means when we have correlation that is equal to zero or very close to zero, that is called no relation, right? चलिए अब हम इसको एक छोटे से एग्जांपल से समझेंगे कि कोरिलेशन हम निकालते कैसे हैं इन द फॉर्म ऑफ एक्सेल. इन दिस एग्जांपल वी हैव द टू वेरिएबल्स, दैट इज नंबर ऑफ एक्सपीरियंस एंड द सैलरी. दैट मींस वी आर गोइंग टू फाइंड आउट लाइक इज देयर एनी रिलेशन बिटवीन द नंबर ऑफ एक्सपीरियंस एंड सैलरी. एज यू कैन सी वेरी वेल, लाइक एज द नंबर ऑफ एक्सपीरियंस आर इंक्रीजिंग, द salary also increasing in a monetary terms, right? So that means we can easily figure out that yes, there is a positive relation. But how do we do in the form of Excel? That means we need to interpret, right? So for this you just need to go to data analysis, then find correlation. There it is, and just press OK, right? Then what is the input range? This is the input range, right? Labels in the first row, and then just give your output in the same page. Suppose if I want output here, right? And then just press OK here. This is your output. ये आपका output क्या कह रहा है? See, the number of experience and the salary. This is the overall the output. That means there is a positive relation. This कैसे निकाला मैंने positive relation? This value, that is 0.87, right? This is the positive relation because यहाँ पर कोई negative sign नहीं है. So that means we can say yes, there is a positive relation between the number of experience and the salary, right? So this is the way of finding out the correlation. Now you can also put up the chart also. First select the range and just go to insert. Let's scatter diagram, this one, right? So as you can also see in this way, like as the number of experience increase, the salary also increase, right? So this is a way of finding out the relation between the two variables, right? Chaliye, now moving to our next topic, that is called regression. For the regression I am taking the same example, taki aapko easily samajh aa jaye
कि पहले आपको कोरिलेशन समझ आना चाहिए, देन आपको कोरिलेशन, देन आपको रिग्रेशन पे आना है, राइट। फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू फाइंड द डिफरेंस, लाइक व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द कोरिलेशन एंड द रिग्रेशन। देखिए अभी हमने कोरिलेशन में क्या समझा, टू फाइंड आउट द रिलेशन बिटवीन द टू वेरिएबल्स, राइट, हमने ये देखा। बट रिग्रेशन में हम क्या फाइंड आउट, क्या निकालना चाह रहे हैं? सी, अब हमें पता है कि यस देर इज अ पॉजिटिव रिलेशन बिटवीन द टू वेरिएबल्स, बट हमें ये क्या, हमें अगर पता लगाना है कि नंबर ऑफ एक्सपीरियंस की वजह से ही सैलरी इंक्रीज हो रही है, दैट मीन्स टू फाइंड आउट द कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, दैट इज कॉल्ड रिग्रेशन, राइट। तो दैट मीन्स वन इज द इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड अनदर वन इज दैट इज डिपेंडेंट वेरिएबल, राइट। तो उसके लिए हम क्या निकालते हैं, दैट इज कॉल्ड रिग्रेशन, राइट। चलिए इसको आपको कैसे करना है, सिंपली यू जस्ट नीड टू गो टू डेटा, डेटा एनालिसिस, जस्ट सेलेक्ट रिग्रेशन, हियर इट इज, एंड जस्ट प्रेस ओके। देन यू नीड टू फर्स्ट यू नीड टू सेलेक्ट दी वाई इनपुट रेंज, वाई इज दैट इज वाई इनपुट दैट इज कॉल्ड, दैट इज वाई इक्वल टू ए प्लस बी एक्स, राइट। सो वाई क्या होता है हमारा, दैट इज द डिपेंडेंट वेरिएबल, राइट। तो डिपेंडेंट वेरिएबल का हमारा सैलरी, सेलेक्ट द रेंज, एंड देन एक्स दैट इज द इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जस्ट सेलेक्ट दिस रेंज, टिक ऑन द लेबल्स, आउटपुट, सपोज इफ आई वॉन्ट टू आउटपुट सपोज वेयर लाइक हेयर, क्लिक ऑन रेजिडुअल्स, रेड्यूस रेजिडुअल्स होते हैं दैट आई हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड इन माई वीडियो लेक्चर्स दैट वेन वी आर डूइंग दी थ्योरेटिकल पार्ट, राइट, एंड देन सेलेक्ट द नॉर्मल प्रोबेबिलिटी प्लॉट्स, क्लिक ओके। नाउ यू विल गेट दिस समरी डेटा, सी अब हमें इन समरी आउटपुट क्वेश्चन समझना है। सी इन दी प्रैक्टिकल एग्जाम व्हाट यू नीड टू डू इज लाइक यू नीड टू हाईलाइट ऑल दोज पॉइंट्स दैट यू नीड टू इंटरप्रेट। सी एक्सेल में ये सब करना बहुत आसान है, मुश्किल क्या है यहाँ पर, दैट इज टू इंटरप्रेट दी वैल्यूज। सो आपको बेसिकली एग्जाम में वैल्यूज को इंटरप्रेट करना है कि ये वैल्यू आपको क्या शो करती है, राइट। सो इन दी समरी आउटपुट फर्स्ट वी हैव दैट इज द रिग्रेशन स्टैटिस्टिक्स, राइट। मल्टीपल आर, ये मल्टीपल आर्स का आर क्या, दैट इज द इक्विवेलेंट टू कोरिलेशन। देखिए यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या है, मल्टीपल आर की 0.8736, राइट। हमने कोरिलेशन निकाला तो उसकी वैल्यू देखेंगे आती सेम, देखिए यहाँ पर। सो मल्टीपल आर के यहाँ पर दैट इज द कोरिलेशन, राइट। देन वी हैव द आर स्क्वायर, देखिए आर स्क्वायर को मैंने आपको जब हमने थ्योरेटिकल पार्ट किया था उसको हमने डीपली समझा था। आर स्क्वायर क्या होता है, दैट मीन्स इन दिस केस वी हैव ओनली वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल, राइट। एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल को हम क्या बोलते हैं, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड द एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल। सो दैट मीन्स टू वट एक्सटेंट द इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक्सप्लेनिंग टू द डिपेंडेंट वेरिएबल, या इसको हम दूसरे तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे कितना डिपेंडेंट है, या उस पे जैसे हमने क्या बोला था, दैट मीन्स लाइक देर इज अ कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, तो वो कितना कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, दैट मीन्स वो इतना पार्ट उसको एक्सप्लेन कर रहा है, दैट इज 76%। दैट मीन्स जस्ट बिकॉज दैट मीन्स नंबर ऑफ एक्सपीरियंस जो है वो 70%, 76% जो फैक्टर ऐसे हैं जिसकी वजह से सैलरी बढ़ते हैं, यानी कि 24% कुछ और अदर फैक्टर हैं, हो सकते हैं कुछ भी हो सकते हैं भाई, स्किल्स की वजह से हो सकते हैं, ठीक है, या फिर किसी तो प्रमोशन हो रहा है, ठीक है, या हार्ड वर्क किया, ठीक है, तो या कंपनी की जो है प्रॉफिट अच्छा रहा है, तो अदर फैक्टर्स कुछ भी हो सकते हैं, बट अभी हमने सिर्फ एक ही फैक्टर लिया, दैट इज कॉल्ड नंबर ऑफ एक्सपीरियंस। तो ये एक ही वेरिएबल जो है ऑलमोस्ट 76% जो है इसको एक्सप्लेन कर रहा है, दैट इज कॉल्ड दी आर स्क्वायर, राइट। तो मैं इन दोनों को हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको एग्जाम में ईजिली
कि आपको समझाना क्या क्या आपको एग्जाम है, राइट। देन कम टू द एनोवा। देखिए एनोवा क्या होता है, द फुल फॉर्म ऑफ एनोवा इज दैट इज एनालिसिस ऑफ वेरिएंस, राइट। तो देखिए हमने ये तो पता लगा लिया कि यस देयर इज अ पॉजिटिव रिलेशन, कैसे निकाला हमने, विद द हेल्प ऑफ द कोरिलेशन। देन हमने ये भी निकाल लिया विद द हेल्प ऑफ द आर स्क्वायर, हमने निकाल लिया कि ये एक फैक्टर, यानी कि सिर्फ हमने एक ही फैक्टर लिया, एक ही वेरिएबल लिया, और ये उसको 76% उसको जो है एक्सप्लेन कर रहा है। अब रेग्रेशन हमने क्या फाइंड आउट करना है, दैट मीन्स इज देर एनी कोज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, आपको पता तो लग रहा है, बट क्या जो कोज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप है क्या वो सिग्निफिकेंट है या नहीं है, उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर, ठीक है। दिस इज ए सिग्निफिकेंट वैल्यू दैट यू ऑल नीड टू फाइंड आउट। सिग्निफिकेंट वैल्यू क्या होता है, दैट मीन्स जैसे मैं आपको मान लूँ एक एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए वैसे होता क्या है, मैं आपको थोड़ा सा एक एडवांस लेवल पर जाता हूँ। वेन वी डू एनी टाइप ऑफ रिसर्च वर्क, तो हम मेनली एक अपनी एक दो एजम्पशन लेके चलते हैं, उसको बोलते हैं दैट इज कॉल्ड हाइपोथेसिस। एंड हाइपोथेसिस दो टाइप के होते हैं, दैट इज कॉल्ड नल हाइपोथेसिस एंड अनदर वन इज ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। नल हाइपोथेसिस नथिंग, दैट मीन्स वी ऑलवेज स्टार्ट रिसर्च विद द जीरो, ठीक है। अब मैं अगर मैं को इस पर रिसर्च करना हो तो मैं क्या बोलूँगा कि नंबर ऑफ एक्सपीरियंस, यस देर इज नो सिग्निफिकेंट रिलेशनशिप बिटवीन द नंबर ऑफ एक्सपीरियंस एंड द सैलरी, दिस इज कॉल्ड द नल हाइपोथेसिस, राइट। तो ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या होगा, इसका ऑपोजिट, देर इज अ सिग्निफिकेंट रिलेशनशिप बिटवीन द नंबर ऑफ एक्सपीरियंस एंड द सैलरी। तो मैं वो सिग्निफिकेंट वैल्यू कैसे निकालूँ, हमें तो पता है, हमें हम यहाँ से देखो पता लगा पा रहे हैं कि हाँ नंबर ऑफ एक्सपीरियंस जो वो डिपेंडेंट है किस पे, सैलरी पे है, सॉरी सैलरी सैलरी जो है वो किस पे डिपेंडेंट है, नंबर ऑफ एक्सपीरियंस पे है। कितना एक्सपीरियंस है, कितना है, 76% उसको स्पेंड कर रहे हैं। बट क्या ये जो रिलेशनशिप है, जो क्या जो जो कॉज एंड इफेक्ट है, क्या वो सिग्निफिकेंट है या नहीं है, वो हमें यह निकालना है। तो वो कैसे पता लगेगा, देखिए अगर पी की वैल्यू, देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये पी की वैल्यू, अगर पी की वैल्यू 0.05 से अगर ज़्यादा आती है, सो दैट मीन्स द सिग्निफिकेंट वैल्यू जो, दैट मीन्स देर इज नो रिलेशन। अगर ये 0.05 से कम आती है तो हम कह सकते हैं यस देर इज अ रिलेशन, राइट। तो यहाँ पर आप देखो रिग्रेशन, यहाँ पे सिग्निफिकेंट की वैल्यू, यहाँ पर देखो दोनों ही वैल्यू देखिए यहाँ पर इक्वल हैं, और दोनों ही आपकी जो है ये सेम आ रही है, यानी कि दोनों जो है 0.05 से कम है, और जब 0.05 से कम होती है सो वी कैन से यस देर इज अ सिग्निफिकेंट रिलेशनशिप बिटवीन दी वेरिएबल्स, ऑलराइट। नाउ मूविंग अहेड, अब हमने एक पार्ट पढ़ा था डिस्कोल रेजिडुअल। रेजिडुअल्स का क्या होता है बेसिकली, दी देखिए आपने एक हमने एक इक्वेशन पढ़ी थी, वाई इक्वल टू ए प्लस बी एक्स, ये हमने इक्वेशन पढ़ी थी, दो वेरिएबल्स हैं, बट उनके बीच में देखिए हमने अभी हमने पढ़ा कि इसमें ये एक्स वेरिएबल जो है ये 76% एक्सप्लेन कर रहा है, बट 25% तो कुछ और भी आ सकता है, तो उसकी वजह से कुछ डिफरेंस तो आएगा ना, तो वो क्या होता है बेसिकली एरर टर्म, वो क्या होता है एक एरर टर्म, ये हमारा एरर टर्म है। सो उस एरर टर्म को हमें कम करना होता है, बट एरर हमें डिफरेंस पता तो लगे। एरर टर्म क्या होता है बेसिकली, देखिए आपने पता लगाया कि मानसून अच्छा होगा तो इसमें हमारी जो है इस बार हमारी फसल अच्छी होगी, तो आपने कुछ अपनी एक्सपेक्टेशन लगाई कि इस रेंज के बीच इतनी होनी चाहिए, बट क्या आपके एक्सपेक्टेशन का भी एक्चुअल रिजल्ट से मैच कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो जो डिफरेंस होता है ना उसको बोलते हैं हम रेजिडुअल, या फिर इसी को हम बोलते हैं दैट इज कॉल्ड एरर टर्म। तो अब हमें पता लगाना है, यहाँ देखो देखिए वगैरह देखिए सैलरी इतनी है, तो अगर हम रिग्रेशन लगाते हैं तो उसकी वजह से कुछ तो डिफरेंस आएगा, ये प्रेडिक्टेड है। देखिए ये हमने प्रेडिक्शन किया था, ये प्रेडिक्टेड सैलरी है, एंड दिस वन इज दी एक्चुअल सैलरी, दिस वन इज दी एक्चुअल सैलरी, सो द डिफरेंस आएगा ना उसको बोलेंगे हम रेजिडुअल्स,
ये जो डिफरेंस है इसको हम क्या बोलेंगे, दैट इज कॉल्ड रेजी डुअल्स, राइट। तो ये आपको बहुत अच्छे समझना है कि रेजिड होता क्या है। देखिए आज मैं आपको जो भी समझा रहा हूँ दैट विल डेफिनेटली हेल्प यू व्हेन यू गो फॉर एमबीए, राइट। तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छे समझना है। चलिए अब यहाँ पर देखिए ये आपका नॉर्मल प्रोबेबिलिटी प्लॉट, तो इससे क्या समझ सकते हो कि ये जो कर्व है आपका क्या है शो कर रहे हैं ऐसा आपका, वही से सैंपल परसेंटाइल है, मीन्स परसेंटाइल के बेस पर दिखा रहा है कि द सैलरी इज बेसिकली इंक्रीजिंग ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, द नंबर ऑफ एक्सपीरियंस, द मोर नंबर ऑफ एक्सपीरियंस यू हैव द सैलरी वुड बी इंक्रीज, राइट। अब आप देखो अगर हम इक्वेशन हम लगाते हैं, देखिए इक्वेशन क्या होती है आपकी, वाई इक्वल टू ए प्लस बी एक्स। अब यहाँ पर देखिए इक्वेशन आप निकाल सकते हो, देखो कैसे निकालोगे, वाई इक्वल्स टू ए क्या आपका यहाँ पर इंटरसेप्ट वैल्यू है आपकी, और देखिए इंटरसेप्ट वैल्यू क्या होगी, 13,910, मैं 11 ले लेता हूँ, राउंड ऑफ कर देता हूँ मैं, प्लस ये इंटरसेप्ट वैल्यू है प्लस। अच्छा इंटरसेप्ट क्या शो करता है, दैट मीन्स अगर हमारे सब पर अगर आपका एक्सपीरियंस निल है तो आपको बेसिक सैलरी ये मिलेगी, राइट। कुछ तो मिलेगा, तो आपको अगर मान लिया अगर आपका बेसिक मतलब कोई किसी को एक्सपीरियंस नहीं है तो ऐसे तो है नहीं इसको जॉब नहीं मिलेगी, जॉब तो मिलेगी, कुछ तो टैलेंट है उसमें, बट अगर उसको एक्सपीरियंस कम नहीं है तो सैलरी कुछ तो मिलेगी, तो उसको बेसिक क्या मिलेगा, दैट इज 13,011, राइट। एंड देन अब आपकी जो रेस्ट सैलरी वो किस पर डिपेंडेंट है, नंबर ऑफ एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पर बी एक्स बी क्या हो जाएगा आपका, दैट इज दिस वैल्यू, दैट इज 11,800, एंड मैं 3 कर देता हूँ, एंड देन पुट एक्स, राइट, दैट्स इट। सो ये आपके यहाँ पर ये इक्वेशन बन गया। ऑलराइट सो एग्जाम में आपको ये इक्वेशन निकालनी है विद द हेल्प ऑफ दीज। राइट सो दिस इज द वे ऑफ फाइंडिंग आउट द रिग्रेशन विद द हेल्प ऑफ एक्सेल। सो इन दिस वीडियो लेक्चर वी हैव कवर टू टॉपिक्स, दैट इज कोरिलेशन एज वेल एज रिग्रेशन। आई होप यू हैव अंडरस्टूड वेरी वेल, थैंक यू।